आई बाहर ओ उठी खलो एक तो भाई ओ उठी खलो वो ओ दाए किया है खलोता है साल तो बाद आई रकबा वेखड़ा है खलोता ते पई है ओ उठी मां तेनु आना चाह बना चाहिए बोतल दे च उठी के ओ मैं काया खलोता ओ उठी खलो मैं काया खलोता या देख ओए होए थकी गई बहुत गर्मी है। अस्सलाम वालेकुम और वालेकुम। तबीयत सी है ठीक है और बड़ी गर्मी लग रही है और तबीयत सी है ठीक है। वे पे काम कर करते थक गई हूँ मैं तो हूँ साह कड्डू वहाँ पे। वालेकुम सलाम और तबीयत सी है ठीक है मैं तो सौन लगी हाँ। तुसे की वेखण लगे हो तुसी कभी नहीं सुते। ओए होए मैं थक गई। खलो ओए होए ये मैं इतनी सह गई हूँ। ओए ओए मेरे अजल तो मेरी फिल्म वेख बैठे हो मैं तो बड़ी सुती हूँ। ओए ओए मैं अजल सोन लगी हूँ इतना टाइम हो गया मैं कोई काम धंधा कर लवा। ओए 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 बहुत मन नहीं करना।